जंगल में पशुओं की सुरक्षा पशुपालकों को स्वयं करनी होती है, क्योंकि एक तो जंगली जानवरों से उनकी सुरक्षा की जानी चाहिए, और ऊपर जब भैंसों का सींग आपस में फंस जाता है, जैसे इस भैंस का फंसा हुआ है, तो इसमें से अगर समय पे अगर इनको अलग नहीं किया गया तो फिर मौत तो निश्चित है, या तो जंगली जानवर इन दोनों का शिकार बना लेगा। तो इसलिए पशुपालक सावधानी पूर्वक नदियों